Welcome to our channel, SNS Reviews with new video. We hope you all are fine. और आज आपके लिए reaction and review लेकर आए हैं the Thug Life compilation of Mr. SRK, Mr. ShahRukh Khan, the King Khan of Bollywood. The King Khan of Bollywood, ये भाई साहब बहुत बड़े fan हैं. बस क्या करें? वैशी fan. तो पहले video देखते हैं और फिर उसके बारे में जो थोड़ी बहुत discussion करनी है हमने. हम बात करते हैं. पहले video चला भाई. की फिल्मों से छुट्टी इसलिए ली कि बहुत काम किया आपने पर पिछले डेढ़ महीने आप सारे वर्ल्ड के अंदर टूर कर लिया पैसा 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 इसलिए आप दौड़ भाग कर रहे थे कि पैसा ही कमाना है बेटियों के लिए गांव के लिए बहन के लिए नहीं पैसा तो मुझको अब मैं छींकता हूं तो लोग देते Were you bugged when people started tweeting about it or making the point that, you know, bodyguard beat body, Rawa needed a bodyguard? No, not that joke. Just the fact that there were people who were taking it very personally on me and I didn't like it. I was very pissed off and I dislike everyone and I wish I just want to tell them, go to hell. I will do stuff which I want to and I will do it all my life because I've done it for 20 years and I deserve it. And if you guys have a problem, come talk to me face to face. Don't ride behind these little nonsensical things. And don't write on the net, don't write on the Twitter, don't write in some books and some magazines. Come and talk to me. Come here, mujhse baat karo. Kyunki Don ke dushman ki sabse badi galti ye hai. Don ka dushman. So one final question. This is Rashi from Bangalore. She says, ShahRukh, I want to feel how you smell. Oof. Ye to zyada demanding ho raha hai. And mujhe samajh bhi nahi aaya. Smell lovely. Let me just tell you, having said that, Rashi, I'm the best smelling man for women. And, women with beard like this, no. No. They can't smell me now, yeah. Women with beard like this. देखिए मेरे पास में ये इंटरव्यू है आपका ये जनवरी 2016 की ये मैगजीन है ये बहुत कमाल की आपने इसमें कहा कि पीपल डोंट अंडरस्टैंड लोग ये बात नहीं समझते कि मैं दुनिया का सेकंड रिचेस्ट एक्टर हूं दुनिया का हाँ ये मैंने दुख से बोला था मैंने कंप्लेन किया था ये मैं शो ऑफ नहीं कर रहा था लोग समझ नहीं रहे मैं सेकंड हूँ फर्स्ट क्यों नहीं हूँ मैं मुझे इस बात का बहुत दुख था मुझे और end up tonight, it never known. Here's my conclusion. God loves, can use a thug, extract drug, cause they abuse. Run from tradition, a G mission of love. Let the whole world know. ShahRukh, 22 साल पहले जब आपके घर उसमें ऑडियंस में किसी ने कहा था कि अमिताभ बच्चन नंबर वन है तो आपने कहा था कि वो ग्रेटेस्ट हो सकते हैं लेकिन मैं ग्रेटेस्ट से थोड़ा बेहतर हूँ रिकॉर्डिंग अभी है आपके पास नहीं तो मैं डिनाई कर देता अभी भी आप मानते हैं कि अगर सबसे बड़ा है तो वो ShahRukh Khan तो दुनिया मानती है दुनिया मानती है जब आपका बेटा कहेगा आई एम द बेस्ट इन द वर्ल्ड एंड यू विल से इट्स ऑल राइट हाँ ये हो जाए तो बहुत ही अच्छा लगेगा तो मैं शो ऑफ हो जाऊंगा भगवान करे कि ऐसा हो इंशाल्लाह मैं चाहता हूँ कि कहीं तो आप कहें कि आई एम नॉट द बेस्ट माय सन इज द बेस्ट हाँ ऐसा मैं बोल सकूं तो यार हालांकि मुझको ऐसा लगता है कि मुझको ये कोशिश करती रहनी है मैं एरोगेंट नहीं हूँ मैं कोशिश करता हूँ और मेरा ये बिलीफ है सुबह उठकर कि अभी मैंने एक फिल्म की थी चेन्नई एक्सप्रेस उसमें एक लाइन थी रोक सको तो यहीं पर खड़ा हूँ उखाड़ लो तो मैं यहीं खड़ा ShahRukh, can you recall any moment in your life when you felt like giving 21 topo ke salami to someone from Bollywood? Do char apne bare mein khayal aaya tha ek baar. Lekin fir na main itna humble hu maine kiya nahi. Let's take a trip. Sit back and light a spliff with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. Strap with a fat Buddha sack and a 7-8 mic on clean. Even to a car. To all the cars. Yes.
जब भी कोई रोल करते हैं कुछ भी करते हैं सारे के सारे काफी सारे आर्टिस्ट यहाँ पर है हमारे और ये नहीं सोचते कि क्या रोल है कितना छोटा है कितना बड़ा है और मैं बताना चाहता हूँ कि कार सिर्फ कार है कला हमारे पास है इसलिए हम कलाकार हैं सुपर बोला ना मैंने सुपर बोला ना शाहरुख का सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर कौन है तू क्या बनना चाहेगा अगले चुनाव में क्रोकोडाइल बनेगा तू तू तो चाहेगा तू ही बनेगा ना जो तू है इस वक्त या कुछ और बनेगा तू Today I purchased a coffin and I ain't even die yet. Smoked about 100 blunts and I ain't even high yet. Wrote my verse and poison ink. Watch you bite or die, yeah. सबसे अच्छा कौन सा लगा तुझे? मुझे तो वैसे सारे अच्छे लगे. मुझे तो कोई नहीं हो सकता कि कोई ना अच्छा लगे. लेकिन जो सबसे बेटर लगा ना, दो लगे मुझे. कौन सा? एक तो ना बिगेस्ट कंपटीटर. कोई भी नहीं है जो. और वो वाला जो सबसे पहले वाला था. और दूसरा वो वाला अभी यार आया था पता नहीं कैसे निकल गया. यहीं पे खड़ा खा लो. नहीं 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 तू क्या कला हमारे पास है इसलिए हम कलाकार. ये बात बहुत अच्छी ये बड़ी एक अच्छी कपिल शर्मा के कपिल शर्मा जैसे को चुप करा देता है जिसको कोई भी टक्कर नहीं दे पाता तो उसको तक शाहरुख खान जो है ना ऐसे चुप करा देते हैं. शाहरुख खान साहब ऐसे चुप करा देते हैं. और नो डाउट शाहरुख खान बेस्ट यार. मैं क्या कहूँ. मैं तो बोल ही नहीं सकता यार. अच्छा तो शाहरुख खान की ये थ्री ठग लाइफ कॉम्पिलेशन सबसे बेटर लगती है मुझे. आप लोगों को जो सबसे बेस्ट लगी वो हमें कमेंट्स में लाजमी बताएं कि आप लोगों को सबसे बिटिएस्ट आंसर आपको कौन सा पसंद आया शाहरुख खान का. जो हमें पसंद आया हमने तो बता दिया जैसे वो कला और कलाकार वाला बहुत पसंद आया. यही खड़ा हूँ खा लो. यार एक और भी था यार वो ना वीडियो में लेके चलो अगली दफा बनाएंगे ना दोबारा लेके आए. वो नहीं है मेरा ट्विटर है मेरे बाप का ट्विटर है. अच्छा तो शाहरुख खान नो डाउट एक कमाल का जवाब वो जवाब का जवाब शिकवा देने वाला लेवल का आंसर दे देता है. और अब मैं क्या कहूँ. और शाहरुख खान कहता है कि जो दिल्ली के लौंडे हैं ना वो ऐसे ही आंसर देते हैं कि अगले बंदे को चुप करवा देते हैं. यार कमाल बात ये है ना कि कपिल शर्मा जैसे को करके चुप करवा देते हैं तो फिर और काफी बेसब्री से इंतजार है यार आवाम को शाहरुख भाई यार एक मूवी ले आओ जल्दी से. कई मूवी शाहरुख खान करें और वो जाकर देखें क्योंकि लास्ट टाइम शाहरुख खान ने जीरो की है उसके बाद उन्होंने कोई मूवी नहीं किया फिलहाल तक. अभी तक तो उनकी कोई मूवी नहीं आई है. सुनने में तो आ रहा है कि इस साल तीन चार लेट्स होप. मैं तो ये दुआ कर रहा हूं जल्दी से आ जाए भाई. जाहिर है हम चाहते हैं कि शाहरुख खान साहब का मूवी करें और हम उसका ट्रेलर पे आप लोगों को रिएक्शन एंड रिव्यू दें. तो लेट्स सी के शाहरुख खान कब करते हैं कोई मूवी कब आती है उनके कोई ट्रेलर कब आता है. तो जब ट्रेलर आएगा सबसे पहला रिव्यू हमारा ही होगा. मैं आपको लिख के दे सकता हूँ आज सबसे पहला रिव्यू मैं करूँगा. अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो
लाइक करें, इसको लाइक करें, और उससे पहले अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है हाँ, और अगर हाँ, आप चाहते हैं कि हम ऐसे थग लाइफ से रिलेटेड इससे रिलेटेड और वीडियोस पर रिएक्शन एंड रिव्यू आपको दें, तो प्लीज हमें कमेंट सेक्शन में आप लोग अपनी किस एक्टर पे या किसी इंसान पे हो आप लोग चाहते हैं तो हमें प्लीज कमेंट्स में आप हमें जरूर बताएं, हम जरूर उसके ऊपर रिएक्शन एंड रिव्यू करेंगे। और थैंक यू वेरी मच फॉर योर सपोर्ट, कंटिन्यू डू कंटिन्यू योर सपोर्ट, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, प्रेस द बेल आइकन, डन, और कमेंट सेक्शन का यूज करें, कमेंट सेक्शन में हमें बताएं, हमें ये लाजमी बताइएगा कि शाहरुख खान का कौन सा वीडियो आंसर आपको सबसे ज्यादा पसंद आया, वो लाजमी बताने आप लोगों तो मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, किसी और रिएक्शन के साथ, किसी और रिव्यू के साथ, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, थैंक यू वेरी मच, टाटा।